गाइस, यह जानकर आप हंस पड़ेंगे कि दुनिया में एक ऐसा व्यक्ति है जो लगभग 68 वर्षों से हिचकी की परेशानी से परेशान है। जी हाँ, उस व्यक्ति का नाम है चार्ल्स ऑसबोर्न है। उनकी यह परेशानी तब शुरू हुई जब वह एक 350 पाउंड भारी सामान को उठा रहे थे, जिसके कारण उनके दिमाग की एक नली फट गई और इस हिचकी की परेशानी से वह ग्रसित हो गए और इस बीमारी के कारण उनका नाम भी गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे ज़्यादा हिचकी आने वाले इंसान के रूप में दर्ज हो गई है। तो क्या यह फैक्ट आपको पता था? अगर नहीं तो वीडियो को एक लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह के फैक्ट वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।